तो हेलो एवरीवन, कैसे हो सारे। होप करता हूँ सब बढ़िया होगे। तो अभी सुबह का टाइम है, तो 30 दिसंबर 8:10 टाइम हो रहा है। अभी साल ख़त्म हो रहा है ना, 2021 ख़त्म हो रहा है, राइट। तो मैंने क्या सोचा कि लास्ट स्नो है 2021 की और सुबह का टाइम है, तो क्यों ना मॉर्निंग वॉक पे चला जाए। आपको दिखाता हूँ कि क्या कुछ माहौल है बाहर, कैसा सब कुछ दिख रहा है। बात तो सही है। तो चलते हैं। हाँ तो दोस्तों, मैं आ चुका हूँ रेडी, शूज़ मैंने पहन लिए हैं। भाई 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 साइड में से जाना पड़ेगा। यहाँ तो मैं साइड पे चल लूँगा, बाहर क्या हाल होगा मेरा। भाई पहले तो गाड़ी की हालत देख लो, अभी बर्फ तो, अरे यार। तो ये हाल है भाई। अभी चलते हैं इसी तरफ। तो अभी मैं बताऊं एग्जैक्टली टेम्परेचर -6 है और ये लास्ट स्नो गिरी है 2021 की सॉरी। इसके बाद नेक्स्ट जो स्नो बताई हुई है वो फोरकास्टेड है 4 जनवरी के लिए। तो ये लास्ट स्नो है, प्रॉपर सब कुछ वाइट हो चुका भाई। इतनी स्नो यहाँ कई सालों बाद गिरी है। अब की बार क्या हुआ है ना, स्पेशली कनाडा में, ब्रिटिश कोलंबिया में एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस रही हैं पूरे साल ही। सबसे पहले यहाँ पे टेम्परेचर गर्मियों में 50 डिग्री सेल्सियस टच करा। कनाडा में 50 डिग्री सोच सकते हो आप। उसके बाद कुछ दिन पहले की बात है, मेरे ख्याल से महीना 1.5 महीना पहले फ्लड्स आई हुई थी यहाँ पे। कई 100 किलोमीटर में पूरे में पानी भर गया, लोगों के घर पूरे डूब गए थे पानी में। और स्नो भी अब की बार ऐसी ही गिरी है, यहाँ होता नहीं था कभी भी। बट इतनी स्नो, मतलब मैं भी जितना वेदर स्टडी करा था यहाँ आने से पहले, तो नहीं था कि स्नो तो भाई यहाँ गिरती नहीं है, थोड़ी बहुत गिरती है कभी कभी। पर अब की बार जो हुआ है ना, वो तो भाई अलग ही हो रहा है। तो ये देखो, सुबह के 8:20 के आसपास टाइम हो रहा है। कोई बंदा नहीं है बाहर मेरे को छोड़ के। तो रोड पे से तो इन्होंने बर्फ हटा दी है भाई। रात को तो नहीं हटी हुई थी, 11, 12, 1 बजे के आसपास नहीं हटी हुई थी। ये देखो यार क्या हाल हो रखा है, गाड़ी के ऊपर कितनी कितनी बर्फ गिरी हुई है। तो आप सोचो, अगर आप मॉर्निंग वॉक पे निकलते हो और आपको ये व्यू देखने को मिले, इतना सही होगा ना। I can hear my heart telling me this is the start of a love, of a life. Together we are walking hand in hand, never missing a beat of this dance. Holding you close to me, under the stars we will dream tonight, and for the rest of our lives we won't be holding back, 'cause it's not who we are. This is only the start. With the rhythm of love in our eyes, as we sway, we sweep away. The adventure is ours, never felt so sure, never felt so in love before. When you said I do to me, now we will live to see. Under the stars we will dream tonight, and for the rest of our lives we won't be holding back, 'cause it's not who we are. This is only the start.
This is only the start.